हेलो फ्रेंड्स, गवर्नमेंट जॉब रिक्वायरमेंट यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। और आज के इस वीडियो के माध्यम से हम बात करेंगे सीआरपीएफ हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल और एएसआई स्टेनो की जो एग्ज़ाम चल रही है 22 फरवरी से 11 मार्च तक। यानी इसके बारे में आपको कंप्लीट तरीके से जानकारी मैं प्रोवाइड करूंगा। अभी तक लगभग स्टूडेंट की एग्ज़ाम कंडक्ट हो चुकी है, कुछ स्टूडेंट के बाकी है। वो स्टूडेंट अच्छी तरीके से अपने प्रिपरेशन पर ध्यान दे, ज़्यादा से ज़्यादा करंट अफेयर और हिंदी और यानी कि रीजनिंग पर ज़्यादा से ज़्यादा जोर दे। और यानी कि आज के इस वीडियो के माध्यम से यानी ये फाइनल कट ऑफ है, ये चर्चा का विषय सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। तो इसकी यानी हमें ज़रूरत कब पड़ेगी, यानी फाइनल रिजल्ट लास्ट टाइम में, यानी इतने कट ऑफ है तो आपका फाइनल सिलेक्शन हो जाएगा। अगर आपका टाइपिंग टेस्ट है, यानी कि आपकी जो एग्जाम 11 मार्च है, इसके बाद में अगला स्टेप है आंसर की आएगी, बाद में आपका रिजल्ट आएगा। रिजल्ट के साथ में आपके मार्क्स भी रिलीज किए जाएंगे नॉर्मलाइजेशन होने के बाद में। और बात करें तो यानी कि बाद में आपका टाइपिंग टेस्ट होगा। तो हम हर टॉपिक पर डिटेल से चर्चा करेंगे आज के इस वीडियो में लास्ट तक बने रहना। और आपने अभी तक मेरे यूट्यूब चैनल पर फर्स्ट बार वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें और वीडियो को लाइक करें। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं और वीडियो में आगे बढ़ते हैं। आज का वीडियो मेरा ये कट ऑफ संबंधित है, इसके बारे में कुछ संपूर्ण डिटेल आपको मैं प्रोवाइड कर दूंगा। कब आपका ट्रेड टेस्ट यानी टाइपिंग टेस्ट होगा, और कब आपका फिजिकल होगा, कब आपकी आंसर की आएगी, कब आपका रिजल्ट आएगा, रिजल्ट मार्क्स के साथ आएगा, और कितना नॉर्मलाइजेशन होगा। बाद में एक मेरा वीडियो आ जाएगा यानी टाइपिंग टेस्ट को लेकर, दिल्ली जो यानी कि दिल्ली पुलिस के अकॉर्डिंग, यानी कि हेड कांस्टेबल है दिल्ली पुलिस, उसके अकॉर्डिंग यानी सीआरपीएफ हेड कांस्टेबल की टाइपिंग बहुत हार्ड होती है। तो यानी कि कहीं ना कहीं ये कट ऑफ पर भी बहुत ज़्यादा असर करता है, यानी टाइपिंग टेस्ट हार्ड होने के कारण। तो चलिए फ्रेंड्स, हम स्टेप टू स्टेप चर्चा करते हैं। यानी 11 मार्च लास्ट आपका एग्जाम डे है, यानी 11 तारीख तक आपका एग्जाम चलेगा। बाद में आपका प्रोसेस क्या होगा, बाद में इसका प्रोसेस होगा लगभग बात करें तो यानी कि 17 से 18 मार्च के लगभग आपकी आंसर की जारी की जाएगी। आंसर की जारी की जाएगी। आपको सभी को पता है कि टीसीएस एग्जाम कंडक्ट करवाइए। टीसीएस का प्रोसेस इतना फास्ट है कि यानी कि किसी डिपार्टमेंट का ये इतना प्रोसेस इतना फास्ट नहीं है। टीसीएस के ये हाथों में है वैकेंसी, तभी इतना हार्ड पेपर हो रहा है इसका। यानी इसकी फाइनल आंसर की जारी की जाएगी यानी कि 17-18 मार्च के लगभग। ये मैं 17-18 मार्च क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि टीसीएस जो एग्जाम लेती है, जो एग्जाम होने के बाद में 7-8 दिन के बाद में आंसर की फाइनल तरीके से जारी कर देती है। ये नहीं कि उसमें ज्यादा टाइम लगाती है, 7-8 दिन का लगभग टाइम लेती है। और यानी ये रिजल्ट है, यानी ये रिजल्ट है जो आपका मार्च लास्ट तक आपका रिजल्ट जारी कर देती है। यानी भाई जिनका रोल नंबर डाल देती है, भाई इनका यानी पेपर क्वालिफाई हो चुका है। यानी इसके यानी 40 और 45 मार्क्स बन चुके हैं। ये स्टूडेंट है टाइपिंग टेस्ट की प्रिपरेशन करे तो इनके लिए मार्च लास्ट तक, और इनके 15 दिन बाद में 15 दिन बाद में आपके लिए फाइनल आंसर की जारी कर दी जाएगी एक बार फिर से। और साथ में आपको मार्क्स बता दिया जाएगा नॉर्मलाइजेशन ऐड होकर। यानी आपके मार्क्स है, अगर सपोज कीजिए राजू नाम का स्टूडेंट है, उसके यानी कि बात करें तो यानी 60 मार्क्स बन रहे हैं, और यानी 7 मार्क्स यानी उसको नॉर्मलाइजेशन होकर है, यानी कि 67 मार्क्स है टोटल। इस प्रकार से ये मार्क्स बता दिया जाएगा। पहले रिजल्ट आएगा, रिजल्ट के 10-15 दिन बाद में आपको मार्क्स और फाइनल आंसर की सौंपी जाएगी। और ये इतना ही काम है टीसीएस का। बाद में ये प्रोसेस है पूरा का पूरा सीआरपीएफ हेड को रिक्रूटमेंट के पास में चला जाएगा। और फिर सीआरपीएफ क्या करेगा, इसका टाइपिंग टेस्ट लेगा। यानी ये टाइपिंग टेस्ट है जो आपका यानी कि कह सकते हैं एग्जाम के लास्ट यानी कि अप्रैल लास्ट तक आपका टाइपिंग टेस्ट को लेकर शेड्यूल आ जाएगा। और यानी कि अगर आपका अप्रैल लास्ट तक आता है तो यानी मई में यानी फिजिकल स्टार्ट हो जाएंगे। फिजिकल में यानी कम से कम 5 दिन का टाइम लगेगा। लास्ट जोर, हद से हद जोर मार के सीआरपीएफ को 5 दिन के अंदर आपका फिजिकल और डीवी कंप्लीट करा लिया जाएगा। क्योंकि स्टूडेंट है, यानी कि एक एवरेज निकाला गया है, यानी 100 स्टूडेंट पर एक स्टूडेंट का टाइपिंग टेस्ट क्लियर होता है, इतना हार्ड होता है तब।
यानी आपके बहुत से डाउट होंगे, कुछ को गुस्सा भी आता होगा कि यानी ये क्या बता दिया भाई, बात सही है, यही होता है सबके साथ। जब आप देने जाओ अच्छी प्रिपरेशन है तो क्वालिफाई हो जाओगे, नहीं यही होता है सबके साथ। बाद में आपका मेडिकल होता है, फिर फाइनल सिलेक्शन होता है। तो यानी आपको टाइपिंग टेस्ट के लिए तो 40 मार्क्स है, 35% मार्क्स है, कैटेगरी वाइज बुला लिया जाएगा। यूआर कैटेगरी में 40 है, ओबीसी ईडब्ल्यूएस एससी एसटी में 35 है तो बुला लिया जाएगा। अब बात करें यूआर ओबीसी ईडब्ल्यूएस एससी एसटी इनके बारे में बात करें तो ये कट ऑफ बता रहा हूँ हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल की। और जो एएसआई है इसमें आप 5 मार्क्स ऐड कर लीजिए आप इसमें। तो ये कट ऑफ है आपको यानी कि गुणंतर से इगेतर के बीच में, यानी फाइनल कट ऑफ देखने को मिलेगी सीआरपीएफ हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल की। कान खोल के सुन लेना, पेपर का लेवल हार्ड है, नॉर्मलाइजेशन होगा, फिर भी कट ऑफ इतनी क्यों है? क्योंकि वैकेंसी कम है, ऑल इंडिया के स्टूडेंट है, इतनी कट ऑफ है। आप ये सोचते हो कि हम ही होशियार, सभी होशियार है अपनी जगह, और कुछ स्टूडेंट ऐसे टाइपिंग टेस्ट में भी धुरंधर है, तो यानी एग्जाम क्वालिफाई करने में धुरंधर है तो टाइपिंग में भी धुरंधर है। और यहाँ पर हम बात कर लेते हैं ओबीसी कैटेगरी है। ओबीसी कैटेगरी है यानी उसकी 67 कट ऑफ यानी 67 कट ऑफ रहेगी फाइनल कट ऑफ। और यहाँ पर ईडब्ल्यूएस की कट ऑफ है, ईडब्ल्यूएस की मेरा जहां तक मानना है ये 64 कट ऑफ रहेगी ईडब्ल्यूएस की। और एससी की बारे में बात करें तो एससी की यानी ये कट ऑफ है 62 आपको देखने को मिलेगी। और एसटी की कट ऑफ है ये आपको 58 कट ऑफ देखने को मिलेगी। और जो अब सर्विसमैन भाई हैं उनकी ये 33% कट ऑफ देखने को मिलेगी, यही कट ऑफ देखने को मिलेगी। यानी कि यहाँ पर जो मैंने कट ऑफ बताई है ये 100% ट्रू है। इसके बाद इस कट ऑफ के बारे में कुछ चेंज होता है तो यानी एसटी और एससी की कट ऑफ में चेंज हो सकता है, ये थोड़ी सी नीचे आ सकती है, ऊपर तो जाने का सवाल ही नहीं है, ये नीचे आ सकती है और यही कट ऑफ रहेगी। और आप एएसआई स्टेनो से हैं तो इसमें 5 नंबर प्लस कर लीजिए, क्योंकि वैकेंसी कम है। एएसआई स्टेनो की प्रिपरेशन करते हैं वो स्टूडेंट अपने आप में काफी कह सकते हैं एजुकेशन और यानी कि होशियार होते हैं, तो उसमें 5 नंबर प्लस कर लीजिए। इस प्रकार ये कट ऑफ रहेगी, आप देख सकते हो ये फाइनल कट ऑफ बताया है मैंने। और एक बात और ध्यान रखिए आप कि जो ये कट ऑफ बताई है ये यानी नॉर्मलाइजेशन होने के बाद में इतने मार्क्स बन रहे हैं तो आपका फाइनल सिलेक्शन हो जाएगा अगर आप टाइपिंग टेस्ट क्लियर कर लेते हो। यानी इस अराउंड में आपके मार्क्स है, तो अगर आप यानी कि टाइपिंग टेस्ट अभी से ही प्रिपरेशन करना स्टार्ट कर दीजिए, क्योंकि यही फाइनल कट ऑफ रहेगी। क्योंकि मैंने खुद ने सीआरपीएफ हेड कांस्टेबल का एग्जाम दिया है और मेरा दिल्ली पुलिस हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल का कोई बड़ाई करने की बात नहीं है, उसका भी एग्जाम क्वालिफाई है। टाइपिंग टेस्ट की भी स्पीड अच्छी है। दिल्ली पुलिस और सीआरपीएफ में अलग अलग टाइपिंग होगी, क्योंकि दिल्ली पुलिस में थोड़ा सा हार्ड है और टाइपिंग के नंबर है, सीआरपीएफ में टाइपिंग के नंबर नहीं है, टाइपिंग हार्ड है। तो आपको क्लियर कर देता हूँ। और दिल्ली पुलिस का पेपर का लेवल था उससे सीआरपीएफ का पेपर का लेवल हार्ड है, क्योंकि एग्जाम दोनों ने एक ही एजेंसी थी करवाने वाली। तो मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी, क्योंकि मैंने शॉर्ट शब्दों में और सटीक जानकारी आपको मैंने प्रोवाइड की है। और आपको मेरे द्वारा दी गई जानकारी पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। और मेरा जो नेक्स्ट वीडियो है टाइपिंग टेस्ट के इंफॉर्मेशन और जितने भी आपके डाउट हैं उसको लेकर मेरा वीडियो आएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, इस वीडियो में इतनी ही चर्चा करेंगे, नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद